बारिशों का मौसम एक ऐसा मौसम है जो बच्चों से लेके बड़ों तक सभी इंजॉय करते हैं, क्योंकि उसमें एक नमी, एक ठंडक अलग सी होती है। लेकिन ऐसा मौसम पूरे साल कैसे इंजॉय करें? ये ह्यूमिडिफायर आपके माहौल में मॉइस्चर क्रिएट करता है और आपको एक सूदिंग फील भी देता है, बिल्कुल बारिश के मौसम की तरह। और मजीद इसके साथ आपको मिलते हैं 3 एसेंशियल ऑयल्स, ऊद, सबाया, डिजायर, जिनको हम 3 फ्री फ्रेग्रेंसेस भी कह सकते हैं। इनके चंद ड्रॉप्स अगर आप अपने ह्यूमिडिफायर में ऐड करें तो मॉइस्चर के साथ ही आपको एक खुशगवार माहौल भी देता है। तो अगर आप भी ऐसा एनवायरनमेंट पूरा साल एंजॉय करना चाहते हैं तो आज ही अलसैयद गैलरिया डॉट कॉम विजिट करें और इस ह्यूमिडिफायर को ऑर्डर करें।